बोली सुनी है चारू भैंस बेच कर नस्लाड़ा झोटा ले लिया और समझदार होते हुए गोछियाड़े तना टोटा ले लिया। मगारे एक भैंस के 1000 रुपये सांझ 3 10 न सेवा है। वे 1 20 कमाओ फिर यो 3 लाख कमा के देवा है। र 36 लाख साल के 6 लाख का खवा देंगे। और होती हो कब थरी भैंस ने दूध तली आइए और आप 1000 लिया थरा 500 रुपये पर भैंस ला देंगे। बोली सुनी है चारू भैंस बेच कर नस्लाड़ा झोटा ले लिया और समझदार होते हुए गोछियाड़े तना टोटा ले लिया। मगारे एक भैंस के 1000 रुपये सांझ 3 10 न